असमंजस में हूँ थोड़ी, हूँ थोड़ी कन्फ्यूज़। असमंजस में हूँ थोड़ी, हूँ थोड़ी कन्फ्यूज़। हिंदी में दिल की बात कहूँ या इंग्लिश का करूँ यूज़। हिंदी में दिल की बात कहूँ या इंग्लिश का करूँ यूज़। एक तरफ राजभाषा है, दूसरी ओर भाषा का राज है। एक तरफ राजभाषा है, दूसरी ओर भाषा का राज है। इंग्लिश नहीं आने पे शर्म है आती, पर माय हिंदी इज़ बैड कहने का नाज है। गर किया शुद्ध हिंदी का प्रयोग तो बढ़ जाती है लोगों में खराश। गर किया शुद्ध हिंदी का प्रयोग तो बढ़ जाती है लोगों में खराश। बट कॉम्प्लिकेटेड इंग्लिश बोलना इज सच पनाश। बट कॉम्प्लिकेटेड इंग्लिश बोलना इज सच पनाश। हम तो जानते थे कि चाचा मामा बुआ मौसी क्या रिश्ते नाते हैं। हम तो जानते थे कि चाचा मामा बुआ मौसी क्या रिश्ते नाते हैं। बट न्यू जनरेशन के लिए तो हर कोई अंकल आंटी हो जाते हैं। बट न्यू जनरेशन के लिए तो हर कोई अंकल आंटी हो जाते हैं। मानती हूँ इंग्लिश आना ज़रूरी है, पर हिंदी ऐसे तो ना बोलो जैसे कोई मजबूरी है। कोई गलती करे इंग्लिश में तो मदद करो बोलकर सच। कोई गलती करे इंग्लिश में तो मदद करो बोलकर सच। मत उड़ाओ मजाक उसका, मत करो उसे जज। मत उड़ाओ मजाक उसका, मत करो उसे जज। देश पहले से ही बटा है, देश पहले से ही बटा है, भाषा के आधार पर उसे और मत बांटो। देश पहले से ही बटा है, भाषा के आधार पर उसे और मत बांटो। एक भाषा देश को जोड़ सकती है, एक भाषा देश को जोड़ सकती है। बस अपनी कट्टरवादिता को छाटो, अपनी कट्टरवादिता को छाटो। मैं ज़रूर जानना चाहूँगी कि आप भी इस कविता से इत्तेफाक रखते हैं या नहीं। अपने कमेंट ज़रूर बताइएगा, ज़रूर शेयर करिएगा, और ये भी बताइएगा कि एक इंग्लिश आना कितना ज़रूरी है और कितना नहीं। थैंक यू।